बोलिए सियापति रामचंद्र जी की जय। पवन सुत हनुमान जी की जय। बहोरे बांध खल गन सति भाए, जीवनु काज दाहिने बाहे। परहित हानि लाभ जिन केरे, उजरे हर सुबे साध बसेरे। अब मैं सच्चे भाव से दोस्तों को प्रणाम करता हूँ, जो बिना ही प्रयोजन अपना हित करने वालों के भी प्रतिकूल आचरण करते हैं। दूसरों के हित की हानि ही जिनकी दृष्टि में लाभ है, जिनको दूसरों के उजड़ने में हर्ष और बसने में विषाद होता है। हरि हरि जस राकेश राहु से, परे अकाज भट से बाहु से। जे पर दोष लखहीं से साखी, परहित ग्रत जिनके मन माखी। जो हरि और हर के यश रूपी पूर्णिमा के चंद्रमा के लिए राहु के समान हैं। भगवान विष्णु या शंकर के यश का वर्णन होता है, उसी में वे बाधा देते हैं और दूसरों की बुराई करने में सहस्रबाहु के समान वीर हैं। जो दूसरों के दोषों को हजार आंखों से देखते हैं और दूसरों के हित रूपी घी के लिए जिनका मक्खन मक्खी के समान है। अर्थात जिस प्रकार मक्खी घी में गिरकर उसे खराब कर देती है और स्वयं भी मर जाती है, उसी प्रकार दुष्ट लोग दूसरों के बने बनाए काम को अपनी हानि करके भी उजाड़ देते हैं। तेज कृषान रोष मई शेषा, अगे अवगुण धन धनी धनेशा। उदय केत समोहित सब ही के, कुंभकर्ण सम शोभत नीके। जो तेज दूसरों को जलाने वाले ताप में अग्नि और क्रोध में यमराज के समान हैं। पाप और अवगुण रूपी धन में कुबेर के समान धनी हैं। जिनकी बढ़ती सभी के हित का नाश करने के लिए केतु पुच्छल तारे के समान हैं और जिनकी कुंभकर्ण की तरह सोते रहने में ही भलाई है। परे अकाज लगु तनु परे हरही, जिम हिम उपल कृषि दल करही। बंदऊ खल जस शेष सरोषा, सहसु बदन बर नहीं पर दोषा। जैसे ओले के खेती का नाश करके आप भी गल जाते हैं, और वैसे ही दूसरों का काम बिगाड़ने के लिए अपना शरीर तक छोड़ देते हैं प्राणी। जो दुष्टों को हजार मुख वाले यानी शेष जी के समान समझकर प्रणाम करता हूँ, जो पराये दोषों का हजार मुखों से बड़े रोष के साथ वर्णन करते हैं। उनि प्रभनहु पृथुराज समाना, परयग सुनई सहस दस काना। बौरे सक्र सम बिन बहुते ही, संतत सुरानी को हित जेही। पुनः उनको राजा पृथु, जिन्होंने भगवान का यश सुनने के लिए 10,000 कान मांगे थे, और ऐसे मैं भगवान को प्रणाम करता हूँ, जो 10,000 कानों से दूसरों के पापों को सुनते हैं, फिर इंद्र के समान मानक करके उनकी विनय करता हूँ। जिनको सुरा यानी मदिरा नीकी और हितकारी मालूम देती है, इंद्र के लिए भी सुरानीक अर्थात देवताओं की सेना हितकारी है। बचने वज्र जेहि सदा प्यारा, सहस नयन पर दोष निहारा। जिनको कठोर वचन रूपी वज्र सदा प्यारा लगता है और जो हजार आंखों से दूसरों के दोषों को देखते हैं। उदासीन अरमीत हित, सुनत जरई खल रीत। जान पान जुग जोर जन, बिनती करहि सप्रीत सियापति रामचंद्र जी की जय। पवन सुत हनुमान जी की जय। दुष्टों की यह रीति है कि वे उदासीन शत्रु अथवा मित्र किसी का भी हित सुनकर के जलते हैं। यह जानकर दोनों हाथ जोड़ करके और प्रेम पूर्वक उनसे विनय करते हैं
कि मैं अपनी दिस कीने निहोरा, तेन निज और न लाभों भोरा। वायस पलियई अति अनुरागा, होई निरामिष कबहूँ की कागा। मैंने अपनी ओर से विनती की है, परंतु वे अपनी ओर से कभी नहीं चूकेंगे। कौओं को बड़े प्रेम से पालिए, परंतु वे क्या कभी मांस के त्यागी हो सकते हैं। बंदौ संत असज्जन चरना, दुख प्रदो वे बीच कछु बरना। बिछुरत एक प्राण हर लेही, मिलत एक दुख दारुण देही। अब मैं संत और असंत दोनों के चरणों की वंदना करता हूँ। दोनों ही दुख देने वाले हैं, परंतु उनमें कुछ अंतर कहा गया है। वह अंतर यह है कि एक संत जो बिछुड़ते समय प्राण हर लेते हैं और दूसरे असंत मिलते हैं तब दारुण दुख देते हैं। अर्थात संतों का बिछुड़ना मरने के समान दुखदायी होता है और असंतों का मिलना। उपजई एक संग जग माही, जलज जोक जिम गुण बेल गाही। सुधा सुरा सम साधु असाधु, जनक एक जग जल दे अगाधु। दोनों संत और असंत जगत में एक साथ पैदा होते हैं, पर एक साथ पैदा होने वाले कमल और जोंक की तरह उनके गुण अलग अलग होते हैं। कमल दर्शन और स्पर्श से सुख देता है, किंतु जोंक शरीर का स्पर्श पाते ही रक्त चूसने लगती है। साधु अमृत के समान मृत्यु रूपी संसार से उबारने वाला होता है और असाधु मजरा के समान मोह, प्रमाद और जड़ता उत्पन्न करने वाला है। दोनों को उत्पन्न करने वाला जगत रूपी अगाध समुद्र एक ही है। शास्त्रों में समुद्र मंथन से ही अमृत और मजरा दोनों की उत्पत्ति बताई गई है। भल आने भल निज निज करे तूती, लहत सुजा से अपिलो के विभूति। सुधा सुधा करे सुर सर साधु, गरल अनल कल मल सर व्याधु। गुण अवगुण जानत सब कोई, जो जे भाव नीक ते सोई। भले और बुरे अपनी अपनी करनी के अनुसार सुंदर यश और अपयश की संपत्ति पाते हैं। अमृत, चंद्रमा, गंगाजी और साधु एवं विष, अग्नि कलयुग के पापों की नदी अर्थात कर्मनाशा और हिंसा करने वाला व्याघ्र, इनके गुण अवगुण सब कोई जानते हैं, किंतु जिसे जो भाता है उसे वही अच्छा लगता है। भलो भला यहीं पे लयई, लयई निसाई है नीच। सुधा सराहिए अमरता, गरल सराहिए मीचु। सियापति राम जय जय राम, मेरे प्रभु राम जय जय राम। भला भला ही ग्रहण करता है और नीच नीचता को ही ग्रहण किए रहता है। अमृत की सराहना अमर करने में होती है और विष की मारने में है। खले आगे अगुण साधु गुण गाहा, उबे अपारे उदित अविगाहा। ते कछु गुण दोष बखाने, संग्रह त्याग न बिनु पहचाने। दुष्टों के पापों और अवगुणों की और साधुओं के गुणों की कथाएं दोनों ही अपार और अथाह समुद्र हैं। इसी से गुण और दोषों का वर्णन किया गया है, क्योंकि बिना पहचाने उनका ग्रहण का या त्याग का नहीं हो सकता है। भले उपोच सब वेदे उपजाए, गण गुण दोष वेद बेले गाए। कहीं वेद इतिहास पुराना, विद प्रपंच गुण अवगुण साना। भले बुरे सभी ब्रह्मा के पैदा किए हुए हैं, पर गुण और दोषों का विचार कर वेदों ने उनको अलग अलग कर दिया है। वेद, इतिहास और पुराण कहते हैं कि ब्रह्मा की यह सृष्टि गुण और अवगुणों से सनी हुई है।
दुख सुख पाप पुण्य दिन राति, साधु असाधु सुजाति कुजाति। दानव देव ऊंचे अरु नीचू, अमिय सुजीवन माहुरु मीचू। माया ब्रह्म जीव जगदीशा, लक्ष्य अलक्ष्य रंग अवनीशा। काशी मगेश्वर सर क्रम नाना, मरु मारव मही देव गवासा। सरग नरग अनुराग विरागा, निगमागम गुण दोष विभागा। दुख सुख पाप पुण्य दिन रात, साधु असाधु सुजाति कुजाति। दानव देवता ऊंच नीच, अमृत विषय सुजीवन सुंदर जीवन। मृत्यु माया ब्रह्म जीव ईश्वर, संपत्ति दरिद्रता रंक राजा। काशी मगध गंगा कर्मनाशा, माड़वाड़ मालवा ब्राह्मण कसाई। स्वर्ग नरक अनुराग वैराग्य, ये सभी पदार्थ ब्रह्मा की सृष्टि में हैं। वेद शास्त्रों ने उनके गुण दोषों का विभाग कर दिया है। जड़ चेतन गुण दोष में विश्वकीन करतार। संत हंस गुण गए पये, पर हर बार विकार। सियापति राम जय जय राम, मेरे प्रभु राम जय जय राम। विधाता ने इस जड़ चेतन विश्व को गुण दोष में रचा है, किंतु संत रूपी हंस दोष रूपी जल को छोड़कर गुण रूपी दूध को ही ग्रहण किया करता है। हस विवेक जब देयो विधाता, तब तज दोष गुण ही मनुराता। काल स्वभाव कर्म बरे आई, भले प्रकृति बसे चुकहि भलाई। विधाता जब इस प्रकार हंस का सा विवेक देता है, तब दोषों को छोड़कर मन गुणों में अनुरक्त होता है। काल स्वभाव और कर्म की प्रबलता से भले लोग साधु भी माया के वश में होकर के कभी कभी भलाई से चूक जाते हैं। सो सुधारे हरि जन जिम लेहि, दल दुख दोष विमल जसु देहि। खलौ करे भल पाए सुसंगु, मिटै न मन न स्वभावे अभंगु। भगवान के भक्त जैसे उस चूक को सुधार लेते हैं और दुख दोषों को मिटाकर निर्मल यश देते हैं, वैसे ही दुष्ट भी कभी कभी उत्तम संग पाकर भलाई करते हैं, परंतु उनका कभी भंग न होने वाला मलिन स्वभाव नहीं मिटता है। लखि सुबेशु जग बंचक जेहू, बेसु प्रताप पूजे अहि तेऊ। उग्रयंत न होय निबाहू, काल नेमि जिमि रावण राहू। जो वेशधारी ठग हैं, उन्हें भी अच्छा साधु का सा वेश बनाए देखकर वेश के प्रताप से जगत पूजता है, परंतु एक न एक दिन वे चौड़े आ ही जाते हैं। अंत तक उनका कपट नहीं निभता, जैसे काल नेमि रावण और राहु का हाल हुआ। किएहु कुबेशु साधु सन मानु, जिम जग जामे बंत हनुमानु। हानि कुसंग सुसंगत लाहू, लोकहु वेद विदित सब काहू। बुरा वेश बना लेने पर भी साधु का सम्मान ही होता है, जैसे जगत में जामबान और हनुमान जी का हुआ। बुरे संग से हानि और अच्छे संग से लाभ होता है, यह बात लोक और वेद में है और सभी लोग इसको जानते हैं। गगन चढ़े रजे पावन प्रसंगा, जय जय सीताराम। कीचई मिलहि नीच जल संगा, जय जय श्री हनुमान। साधु असाधु सदन सुख सारी, जय जय सीताराम। सुमिरहि राम देहि गन गारी, जय जय हनुमान। पवन के संग से धूल आकाश पर चढ़ जाती है
और वही नीचे की ओर बहने वाले जल के संग से कीचड़ में मिल जाती है। साधु के घर के तोता मैना राम राम सुमिरते हैं और असाधु के घर के तोता मैना गिन गिन कर गालियां देते हैं। धूम कुसंगत कार्य के होई, जय जय सीताराम। लिखिए पुराण मंजुम से होई, जय जय श्री हनुमान। सोई जले अनले अनिल संघाता, जय जय सीताराम। होए जलद जग जीवन दाता, जय जय वीर हनुमान। कुसंग के कारण धुआं कालिक कहलाता है। वही धुआं सुसंग से सुंदर स्याही होकर पुराण लिखने में काम आता है। और वही धुआं जल अग्नि और पवन के संग से बादल होकर जगत को जीवन देने वाला बन जाता है। गृह भेषज जल पवन पट, पाए को जोग सुजोग। होई को वस्तु सुवस्तु जग, लखई सुलक्षण लोग। सियापति रामचंद्र जी की जय। गृह, औषधि, जल, वायु और वस्त्र, ये सब भी कुसंग और सुसंग पा करके संसार में बुरे और भले पदार्थ हो जाते हैं। चतुर और विचारशील पुरुष ही इस बात को जान पाते हैं। सम प्रकाश तम पाकुदू, नाम भेद वेद कीन। शशि शोषक पोषक समुझे, जग जसे अपुजस दीन। सियापति रामचंद्र जी की जय। महीने के दोनों पखवाड़े में उजियाला और अंधेरा समान ही रहता है, परंतु विधाता ने इनके नाम में भेद कर दिया है। एक का नाम शुक्ल है और दूसरे का नाम कृष्ण रख दिया है। एक को चंद्रमा का बढ़ाने वाला और दूसरे को उसका घटाने वाला समझकर जगत ने एक को सुयश और दूसरे को अपयश दे दिया है। जड़ चेतन जग जीव जत, सकल राम में जानी। बंदौ सबके पद कमल, सदा जोरे जुग पानी। सियापति रामचंद्र जी की जय। जगत में जितने जड़ और चेतन जीव हैं, सबको राम में जानकर मैं उन सब के चरण कमलों की सदा दोनों हाथ जुड़ करके वंदना करता हूँ। देव धनुज नर नाग खग, प्रेत पितर गंधर्व। बंदौ किन्नर रज निचर, कृपा करऊं अब सर्व। सियापति रामचंद्र जी की जय। देवता, दैत्य, मनुष्य, नाग, पक्षी, प्रेत, पितर्व, गंधर्व, किन्नर और निशाचर सबको मैं प्रणाम करता हूँ। अब सब मुझ पर कृपा कीजिए। आकर 4 लाख 84, जाते जीव जल थल नभिबासी। सिय राम में सब जग जानी, करऊं प्रणाम जोरे जुग पानी। 84 लाख योनियों में 4 प्रकार के स्वेदज, अंडज, उद्विज और जरायु जीव जल, पृथ्वी और आकाश में रहते हैं। उन सब से भरे हुए इस सारे जगत को श्री सीताराम में जानकर मैं दोनों हाथ जुड़ करके इन सभी को प्रणाम करता हूँ। जान कृपा करे किंकर मोहू, सब मिले करऊं छाड़ी चले छोहू। निज बुद्धि बले भरोसे मोहि नाही, ताते बिनय करऊं सब पाई। मुझको अपना दास जानकर कृपा की खान और आप सब लोग मिलकर छल छोड़कर कृपा कीजिए। मुझे अपने बुद्धि बल का भरोसा नहीं है, इसलिए मैं सबसे विनती करता हूँ। करन चयहूँ रघुपति गुण गाहा, लघुमति मोरे चरिते अबिकाहा। सूझो न एकऊँ अंगे उपाऊ, मन मति रंग के मनोरथ राऊ। मैं श्री रघुनाथ जी के गुणों का वर्णन करना चाहता हूँ, परंतु मेरी बुद्धि छोटी है और श्री राम जी का चरित्र अथाह है, इसलिए मुझे उपाय का एक भी अंग अर्थात कुछ लेश मात्र भी उपाय नहीं सूझता।
मेरे मन और बुद्धि कंगाल हैं, किंतु मनोरथ मेरा राजा है। मते अति नीचे ऊंचे रुचि आछी, चैय अमीय जगे जोरन न छाछी। छमियई सज्जने मोरे ठिठाई, सुने हई बाले बचन मन लाई। मेरी बुद्धि तो अत्यंत नीची है और चाह बड़ी ऊंची है। चाह तो अमृत पाने की है, पर जगत में जुड़ती छाछ भी नहीं। सज्जन मेरी ठिठाई को क्षमा करेंगे और मेरे बाल वचनों को मन लगाकर प्रेम पूर्वक सुनेंगे। जो बालक के कहे तो तरी बाता, सुनहि मोदित मन पितु और माता। हसियाई कूरे कोटिले को बेचारी, जे पर दूषण भूषण धारी। जैसे बालक जब तोतले वचन बोलता है तो उसके माता पिता उन्हें प्रसन्न मन से सुनते हैं, किंतु क्रूर कुटिल और बुरे विचार वाले लोग जो दूसरों के दोषों को ही भूषण रूप समझ करके धारण किए करते रहते हैं, अर्थात जिन्हें पराये दोष ही प्यारे लगते हैं और फिर हंसते हैं। निज कवेत के लाग ननी का, सरस हो ये अथवा यति फीका। जे परे भने ते सुनै हर साही, तेवर पुरुष बहुत जग नाही। रसीली हो या अत्यंत फीकी, अपनी कविता किसी अच्छी नहीं लगती, किंतु जो दूसरे की रचना को सुनकर हर्षित होते हैं, ऐसे उत्तम पुरुष जगत में बहुत नहीं हैं। जग बहु नर सरे सरे सम भाई, जय जय सीताराम। जे निज बाड़े बड़ई जल पाई, जय जय श्री हनुमान। सज्जन सकृत सिंधु सम कोई, जय जय सीताराम। देखे पूर्व वेद बाड़ई जोई, जय जय श्री हनुमान। हे भाई, जगत में तालाबों और नदियों के समान मनुष्य ही अधिक हैं, जो जल पाकर अपनी ही बाढ़ से बढ़ते हैं, अर्थात अपनी ही उन्नति से प्रसन्न होते हैं। समुद्र सा तो कोई एक बिरला ही सज्जन होता है, जो चंद्रमा को पूर्ण देखकर दूसरों का उत्कर्ष देख करके उमड़ पड़ता है। भाग छोटे अभिलाष बड़, करहूँ एक विश्वास। पेयई सुख सुनि सुजन सब, कल करहि उपहास। सियापति राम जय जय राम, मेरे प्रभु राम जय जय राम। मेरा भाग्य छोटा है और अच्छा बहुत बड़ा है, परंतु मुझे एक विश्वास है कि इसे सुनकर के सज्जन सभी सुख पावेंगे और दुष्ट हंसी उड़ावेंगे। खले परिहास हो ये हिते मोरा, काके कहीं काले कंठ कठोरा। हंसही बक दादुर चात कही, हंसही मलिन खल बिमल बत कही। किंतु उस दुष्टों के हंसने से मेरा हित ही होगा। मधुर कंठ वाली कोयल को कोई तो कठोर ही कहा करते हैं, जैसे बगुले हंस को और मेढक पपीहे को हंसते हैं, वैसे ही मलिन मन वाले दुष्ट निर्मल वाणी को हंसते हैं। कवित रसिक ना राम पद नेहू, जय जय सीताराम। तिनके सुख देहा से रस एहू, जय जय वीर हनुमान। भाषा बनित भोरे मत मोरी, जय जय सीताराम। हसबे जोग हसे नहीं खोरी, जय जय वीर हनुमान। जो न तो कविता के रसिक हैं और न जिनका श्री रामचंद्र जी के चरणों में प्रेम है, उनके लिए भी यह कविता सुखद हास्य रस का काम देगी। प्रथम तो यह भाषा की रचना है, दूसरे मेरी बुद्धि भोली है, इससे यह हंसने योग्य ही है। हंसने में उन्हें कोई दोष नहीं। प्रभु पद प्रीत ना समुझहिनी की, जय जय सीताराम। तिनई कथा सुन लागई फीकी, जय जय वीर हनुमान।
हरे हर पद रते मति न कुतर की जय जय सीताराम। तिन कहूँ मधुर कथा रघुवर की जय जय श्री हनुमान। जिन्हें न तो प्रभु के चरणों में प्रेम है और न अच्छी समझ ही है, उनको ये कथा सुनने में फीकी लगेगी। जिनकी श्री हरि भगवान विष्णु और श्री हरि भगवान शिव के चरणों में प्रीति है और जिनकी बुद्धि कुतर करने वाली नहीं है, जो श्री हरि हर में भेद की ऊंच नीच की कल्पना नहीं करते हैं, उन्हें श्री रघुनाथ जी की यह कथा मीठी लगेगी। राम भगत भूषित जिय जानी जय जय सीताराम। सुनै सो सजन सराय सुबानी जय जय वीर हनुमान। कबि न हो नहीं बचन प्रवीणु जय जय सीताराम। सकल कला सब विद्याहीनु जय जय वीर हनुमान। सज्जन गण इस कथा को अपने जी में श्री राम जी की भक्ति से भूषित जानकर सुंदर वाणी से सराहना करते हुए सुनेंगे। मैं न तो कवि हूँ न वाक्य रचना में ही कुशल हूँ, मैं तो सब कलाओं तथा सब अविद्याओं में रहित हूँ। आखरे अरत अलंकृत नाना जय जय सीताराम। चंद प्रबंध अनेक विधाना जय जय वीर हनुमान। भाव वेद रस वेद अपारा जय जय सीताराम। कबि दोष गुण विविध प्रकारा जय जय श्री हनुमान। नाना प्रकार के अक्षर, अर्थ और अलंकार, अनेक प्रकार की छंद रचना, भावों और रसों के अपार भेद और कविता के भांति भांति के गुण दोष होते हैं। कवित विवेक एक नहीं मोरे जय जय सीताराम। सत्य कयऊँ लिग कागद कोरे जय जय वीर हनुमान। इनमें से काव्य संबंधी एक भी बात का ज्ञान मुझ में नहीं है। यह मैं कोरे कागज पर लिख करके शपथ पूर्वक सत्य सत्य कहता हूँ। भनिति मोरे सब गुण रहित विश्व विदित गुण एक। सो विचार सुन यही सुमित जिनके विमल विवेक सियापति रामचंद्र जी की जय। मेरी रचना सब गुणों से रहित है, इसमें बस जगत प्रसिद्धि एक गुण है। उसे विचार कर अच्छी बुद्धि वाले पुरुष जिनके निर्मल ज्ञान है इसको सुनेंगे। यही मैं रघुपति नामे उदारा जय जय सीताराम। अति पावने पुराण श्रुति सारा जय जय वीर हनुमान। मंगले भवने अमंगले हारी जय जय सीताराम। उमा सहित जहि जपत पुरारी जय जय वीर हनुमान। इसमें श्री रघुनाथ जी का उदार नाम है जो अत्यंत पवित्र है, वेद गुणों का सार है, कल्याण का भवन है और अमंगलों को हरने वाला है, जिसे पार्वती जी सहित भगवान शिव जी सदा जपा करते हैं। भनित विचित्र सुख विकृत जोहू जय जय सीताराम। राम नाम बिन सो न सोहू जय जय वीर हनुमान। विदवदनी सब भांति सवारी जय जय सीताराम। सोहन बसन बिना बर नारी जय जय वीर हनुमान। जो अच्छे कवि के द्वारा रची हुई बड़ी अनूठी कविता है, वे भी राम नाम के बिना शोभा नहीं पाती। जैसे चंद्रमा के समान मुख वाली सुंदर स्त्री सब प्रकार से सुसज्जित होने पर भी वस्त्र के बिना शोभा नहीं देती है। सब गुण रहते को कवि कृते बानी जय जय सीताराम। राम नाम जैसे अंकित जानी जय जय वीर हनुमान। सादर कयई सुनई बुदिताई जय जय सीताराम। मधुकर सरस संत गुण ग्राही जय जय वीर हनुमान।
इसके विपरीत को कवि की रची हुई सब गुणों से रहित कविता भी राम के नाम एवं यश से अंकित जानकर बुद्धिमान लोग सदा आदर पूर्वक कहते और सुनते हैं, क्योंकि संत जन भौरे की भांति गुणहीन को ग्रहण करने वाले होते हैं। जदपि कविते रस एकहु नाही, जय जय सीताराम। राम प्रताप प्रगट यही माही, जय जय वीर हनुमान। सोई भरोसे मोरे मन आवा, जय जय सीताराम। के न सुसंग बड़ापन पावा, जय जय वीर हनुमान। यद्यपि मेरी इस रचना में कविता का एक भी रस नहीं है, तथापि इसमें श्री राम जी का प्रताप प्रकट है। मेरे मन में यही एक भरोसा है, भले संग से भला किसने बड़प्पन नहीं पाया। धूमहु तजहि सहज कर आई, जय जय सीताराम। अगर प्रसंग सुगंध बसाई, जय जय वीर हनुमान। भनित बदेश वस्तु भले बरनी, जय जय सीताराम। राम कथा जग मंगल करनी, जय जय वीर हनुमान। धुआं भी अगर के स्वंग से सुगंधित होकर के अपने स्वाभाविक कड़वेपन को छोड़ देता है। मेरी कविता अवश्य भद्दी है, परंतु इसमें जगत का कल्याण करने वाली राम कथा रूपी उत्तम वस्तु का वर्णन किया है, इससे ये भी अच्छी ही समझी जाएगी। मंगले करन कले मले हरन, तुलसी कथा रघुनाथ की। गति कोरे कविता सरित की, जो सरित पावन पात की। प्रभु सो जसे संगति भनिते भले हो, यही सुजन मन भावुनी। भव अंग भूति मसान की, सुमिरत सुहावनी पावुनी। तुलसीदास जी कहते हैं कि श्री रघुनाथ जी का कथा और कल्याण करने वाली ही अवश्य होती है, और कलयुग के पापों को ये हरने वाली है। मेरी इस भद्दी कविता रूपी नदी की चाल पवित्र जल वाली नदी यानी गंगा जी की चाल की भांति टेढ़ी है। प्रभु श्री रघुनाथ जी के सुंदर यश के संग से यह कविता सुंदर और सज्जनों के मन को भाने वाली हो जाएगी। शमशान की अपवित्र राख भी श्री महादेव जी के अंग के संग से सुहावनी लगती है और स्मरण करते ही पवित्र करने वाली होती है। प्रिय लागई अते सबहि मम, भनिते राम जस संग। रामा भनिते राम जस संग। दारु विचार की करहि को, बंदिय मलय प्रसंग। सियापति रामचंद्र जी की जय। श्री राम जी के यश के संग से मेरी कविता सभी को अत्यंत प्रिय लगेगी। जैसे मलय पर्वत के संग से काष्ठ मात्र चंदन बन करके वंदनीय हो जाता है, फिर क्या कोई काठ की तुच्छता का विचार करता है। श्याम सौरभि पे विशद यति, गुणत करई सब पान। रामा गुणत करई सब पान। गिरा ग्राम्य सिय राम जसे, गावई सुनहि सुजान। सियापति रामचंद्र जी की जय। श्यामा गौ काली होने पर भी उसका दूध उज्ज्वल है और बहुत गुणकारी होता है, यही समझ करके सब लोग उसे पीते हैं। इसी तरह गंवारू भाषा में होने पर भी श्री सीता राम जी के यश को बुद्धिमान लोग बड़े चाव से गाते और सुनते हैं। मन माने के मुकुता छवि जैसी, जय जय सीताराम। अय गिर गज सिर सोह न तैसी, जय जय वीर हनुमान। नभ क्रीट तरुणी तनु पाई, जय जय सीताराम। लय सकल शोभा अधिकाई, जय जय वीर हनुमान। मणि माणिक और मोती की जैसी सुंदर छवि है, वह सांप पर्वत और हाथी के मस्तक पर वैसी शोभा नहीं पाती।
राजा के मुकुट और नवयुवती स्त्री के शरीर को पाकर ही ये सब अधिक शोभा को प्राप्त होते हैं। तैसे सुकवि कविते बुध कयहि जय जय सीताराम। उपजई अनत अनत छवि लयहि जय जय वीर हनुमान। भगत हेतु विद भवन बिहाई जय जय सीताराम। सुमिरत सारद आवति धाई जय जय वीर हनुमान। इसी तरह बुद्धिमान लोग कहते हैं कि सुकवि की कविता भी उत्पन्न और कहीं होती है और शोभा अन्यत्र कहीं पाती है, अर्थात कवि की वाणी से उत्पन्न हुई कविता वहाँ शोभा पाती है जहाँ उसका विचार प्रचार तथा उसमें कथित आदर्श का ग्रहण और अनुसरण होता है। कवि के स्मरण करते ही उसकी भक्ति के कारण सरस्वती जी ब्रह्मलोक को छोड़कर दौड़ी आती हैं। रामचरित सर बिनयन भाए जय जय सीताराम। सो श्रम जाहि न कोटि उपाए जय जय वीर हनुमान। कवि कोविद अस हृदय विचारी जय जय सीताराम। गावई हरि जस कल मलहारी जय जय वीर हनुमान। सरस्वती जी की दौड़ी आने की ये वह थकावट रामचरित्र रूपी सरोवर में उन्हें नहलाए बिना दूसरे करोड़ों उपायों से भी दूर नहीं होती। कवि और पंडित अपने हृदय में ऐसा विचार कर कलयुग के पापों को हरने वाले श्री हरि के यश का ही गान करते हैं। कीने प्राकृत जन गुण गाना जय जय सीताराम। सिर धुन गिरा लगत पछताना जय जय वीर हनुमान। हृदय सिंधु मत सीप समाना जय जय सीताराम। स्वाद सारदा कयहि सुजाना जय जय वीर हनुमान। संसारी मनुष्यों का गुणगान करने से सरस्वती जी सिर धुनकर पछताने लगती हैं कि मैं क्यों इसके बुलाने पर आई। बुद्धिमान लोग हृदय को समुद्र और बुद्धि को सीप और सरस्वती को स्वाति नक्षत्र के समान कहते हैं। जो बरसई बारे बार विचारू जय जय सीताराम। होए कविते मुकुता मन चारू जय जय वीर हनुमान। इसमें यदि श्रेष्ठ विचार रूपी जल बसता है तो मुक्तामणि के समान सुंदर कविता होती है। जुगुत वेद पुनि पोयहि रामचरित वरताग रामा रामचरित वरताग। परिहर सज्जन विमल उर शोभायते अनुराग सियापति रामचंद्र जी की जय। उन कविता रूपी मुक्तामणियों से युक्ति से वेद कर फिर रामचरित्र रूपी सुंदर तागे में पिरोकर सज्जन लोग अपने निर्मल हृदय में धारण करते हैं, जिससे अत्यंत अनुराग रूपी शोभा होती है। वे अत्यंत प्रेम को प्राप्त होते हैं। मंगले भवने अमंगले हारी द्रवु सुदशरथ अजर बिहारी। तीन दयालो बिरज समभारी हरऊ नाथ मम संकट भारी।